नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे आज के ब्लॉग में। जैसे कि आपको पता है कि गर्मी का कहर काफ़ी बढ़ चुका था, तो ये जैसे आज बार पहली बार क्या है तो इसका भी दिखाते हुए, चलो आपको भी दिखाते हैं थोड़ा सा दृश्य। ये देखिए कि आप बुद्धू से आ रहा है।